Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil, da-da-da. Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil, da-da-da. तो हम यहाँ पे अब वाइल्ड लाइफ बोटिंग का मज़ा लेंगे और यहाँ पर वेट कर रहे हैं अपनी बोट का। हमारे ये बड़ी बोट होती है, जल यात्रा नाम की बोट है और यहाँ पे ये जंगलों के बीच में है। बारिश हो रही है तो देख सकते हैं कि किस तरीके के बहुत है। चलते हैं बोट की सवारी करने के लिए। Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil, da-da-da. Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil, da-da-da. Pas de soleil, da-da-da. अब ये देखो हम जा रहे हैं बोटिंग में और यहाँ से हम देखेंगे एक से एक जानवर इस वाइल्ड लाइफ का एंजॉय लेने। कितने सारे लोग जा रहे हैं, कितने लोग आ रहे हैं। सब केरला एंड तमिलनाडु के बॉर्डर पे है ये। तो ये देख रहे हैं आप कितना मस्त माहौल है यहाँ। बारिश भी है, मस्त पानी भी है। अब जा रहे हैं हम गेट तक और ये देख रहे हैं कितना सुंदर सा मौसम हो रखा है और ये कितनी सुंदर सी नदी है और कितने सुंदर से ये पुल हमारे बोट हैं। तो हम इसमें जा रहे हैं। अब यहाँ से ये देखो बच्चे भी चूं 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 कर रहे हैं। हम जा रहे हैं जल यात्रा पे और ये है बोट, ये जल ज्योति और जल यात्रा, ये हमारी बोट है। हम अपनी बोट में जाएंगे, ये हमारी बोट है। हाँ, हमारी बोट है ये। अब ये देखिए हम अपनी बोट में जा रहे हैं। ये बड़ी सी बोट है और ये हमारे बोट चालक हैं। ऊपर जा रहे हैं। ये है हम डबल डेकर ट्रेन और यहाँ पे है
पीछे डाल